दोस्तों, आप सभी का फिर से स्वागत है मेरे चैनल पर। तो ये आप सामने टैबलेट दिख रहा है, ये सस्ती सी दिखने वाली टैबलेट आखिर किस काम आती है, चलिए जानते हैं। तो ये सस्ती सी दिखने वाली टैबलेट जो आपको दिख रही है, ये एंटी कफ टैबलेट है। ये टैबलेट मात्र 10 रुपये में आपको मार्केट में मिल जाएगी आराम से। 10 रुपये की 10 गोली, यानी 1 रुपये की 1 गोली। और ये गोली इतनी असरदार है कि छू मंतर कर देगी आपकी खांसी को। तो ऐसी ही जानकारी के लिए फॉलो, लाइक एंड कमेंट। थैंक यू।